आजकल की दुनिया में बहुत सारे वैरायटी के कीबोर्ड्स आसानी से मिल जाते हैं, लेकिन इसमें से कौन सा कीबोर्ड आपके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये डिसाइड करना बहुत ही मुश्किल होता है, स्पेशली व्हेन यू आर दैट पर्सन हु प्लेज द गेम लॉट और वो बंदा जो पूरे दिन कंप्यूटर के सामने बैठे रहता है और कंप्यूटर पे काम करता है। Here we are going to look around the difference between normal keyboard and the mechanical keyboards and let you guys decide which one is best for you. Hello guys, this is Akshit. I am your game host from the Pro Noobs. पहले हम नॉर्मल कीबोर्ड के बारे में बात करेंगे। नॉर्मल कीबोर्ड मेम्ब्रेन टेक्नोलॉजी से काम करता है, जिसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बहुत ही कम है, जिसका प्रोडक्शन बहुत ही इजी है। एक नॉर्मल कीबोर्ड में 3 लेयर्स होते हैं। फर्स्ट होता है डोम, सेकंड होता है मेम्ब्रेन, थर्ड होता है अ सर्किट बोर्ड। द डोम इज ऑन द टॉप लेयर विच इज कंसिस्टिंग ऑफ प्लास्टिक लेयर, जिसके ऊपर अलग अलग तरह के सिम्बॉल्स होते हैं। मेम्ब्रेन इज इन द मिडल एंड अ सर्किट बोर्ड रिसाइड्स एट द बॉटम ऑफ द कीबोर्ड। जब कोई की प्रेस करते हो तो उसके फोर्स से सर्किट बोर्ड के नीचे एक कीस्ट्रोक रजिस्टर होता है, बट इस कीस्ट्रोक को रजिस्टर करने के लिए आपको मिनिमम फोर्स से की को प्रेस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। द की कैप्स आर नॉट डिटचेबल, सो इट्स वेरी हार्ड टू क्लीन। और एक की को आप 5 से 10 मिलियन बार तक क्लिक कर सकते हो एक नॉर्मल कीबोर्ड में। मोर in this keyboard you can't press many keys together, which can be a big issue when you are typing very smoothly or playing games. Merits of the normal keyboard यानी उसके फायदे, it's very quiet, cheap and very lightweight. Demerits यानी कि उसके गैर फायदे, lack of tactile feedback, heavy key press, difficult to clean and low durability. अब हम आगे देखेंगे मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। In this keyboard, mechanical switches are used to activate the keys. Whenever pressed, each key has its own dedicated mechanical switch consisting of a base, spring and the stamp. इन switches में activation point lowest of compression से थोड़ा सा ऊपर होता है। Just because of that, आपको की को बहुत जोर से प्रेस नहीं करना पड़ता है और इसके रिजल्ट्स में की स्ट्रोक्स लाइट हो जाते हैं। इसमें लगाए गए स्प्रिंग्स एंड अदर कंपोनेंट्स मैकेनिकल स्विचेस को लॉन्ग लास्टिंग बनाते हैं। इसकी वजह से एक की को आप 50 मिलियन बार तक क्लिक कर सकते हो। डोंट यू थिंक इट्स अ वेरी बिग डिफरेंस? एक सबसे बड़ा फायदा ये है कि आप कई कीज एक साथ प्रेस कर सकते हो इस मैकेनिकल कीबोर्ड में, जिसको रोल ओवर नेचर कहा जाता है एक नर्ड लैंग्वेज में। ऐसे एन की रोल ओवर्स मैंडेटरी होते हैं कई गेम्स खेलने के लिए। मोस्टली सारे गेमिंग कीबोर्ड्स मैकेनिकल कीबोर्ड्स ही होते हैं। इनका क्विक रिस्पॉन्स आपकी स्पीड बढ़ाता है और आप की कैप्स को ऑल्सो रिप्लेस कर सकते हो और चेंज कर सकते हो नए की कैप्स के साथ। अब जानेंगे हम मैकेनिकल कीबोर्ड्स के मेरिट्स यानी कि फायदे। हाई ड्यूरेबिलिटी, कस्टमाइजेबल कीज, इजी टू क्लीन एंड वेरी लाइट की प्रेस। डीमेरिट्स जिनको जान के आपको बहुत ही ज़्यादा दुख होगा कि ये बहुत ही लाउड है, हैवी वेट है और बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है। ये तो हुई डिफरेंस की बातें। अभी आपके दिमाग में सबसे पहला सवाल ये आएगा कि विच वन इज़ फॉर यू। सो गाइज मैं बता दूँ, वो लोग जो पूरा दिन कंप्यूटर यूज़ करते हैं प्रोग्रामिंग के लिए, कोडिंग के लिए, गेमिंग के लिए या तो फिर आर्टिकल राइट करने के लिए, वो लोग मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ कर सकते हैं। बाकी के लोग नॉर्मल कीबोर्ड भी खरीद सकते हैं। अब दूसरा सवाल ये आएगा आपके दिमाग में कि क्या अगर आपके पास मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है तो आपको मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदना चाहिए? सो मैं उसका आंसर भी बताऊंगा। लाइट यूजर लाइक फैमिली और ऑफिस पीसी के लिए आपको बाहर जाके नया कीबोर्ड खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट आपका यूजर बहुत ही पावरफुल है, जैसे कि आप गेमिंग कर रहे हो या स्ट्रीमिंग कर रहे हो और आपने ऑलरेडी थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स और पैसे खर्च कर चुके हो आपके सीपीयू पे और ग्राफिक्स कार्ड पे, और आपको मेम्ब्रेन टेक्नोलॉजी से चलता हुआ नॉर्मल कीबोर्ड पसंद नहीं आ रहा है, नहीं तो कंफर्टेबल नहीं है, तो आप मैकेनिकल कीबोर्ड खरीद सकते हो। और स्पेशली मैकेनिकल कीबोर्ड आपकी कंप्यूटिंग को और मज़ेदार बनाता है
उनकी टक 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 आवाज़ से, जो बहुत ही प्यारी साउंड करती है। आर मैकेनिकल कीबोर्ड्स बेटर फॉर गेमिंग? हाँ, ये भी कोई पूछने का सवाल है। मैं खुद गेमर हूँ और मैं खुद ही बहुत सारी गेम्स खेलता हूँ, ऑनलाइन स्ट्रीमिंग करता हूँ, जैसे कि वैलोरेंट, NFS धीरन, NFS मोस्ट वांटेड, NFS राइवल्स। ऐसी कई सारी गेम्स खेलने के लिए मुझे बहुत सारी कीज़ का यूज़ करना पड़ता है, और मैं स्पेशली खुद एक मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ करता हूँ, और इस मैकेनिकल कीबोर्ड का यूज़ मुझे बहुत ही स्पीड और मुझे और बहुत ज़्यादा मज़ा आता है गेम खेलने के लिए। कई लोगों को उनका एक्सपेक्टेड आंसर नहीं मिला होगा कि कौन सा कीबोर्ड उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या कौन सा कीबोर्ड उनके लिए ज़्यादा बेटर है, बट मेरा सजेशन पर्सनल है कि आपको दोनों कीबोर्ड खुद ही ट्राई करने चाहिए और खुद से ही डिसाइड करना चाहिए कौन सा कीबोर्ड आपके लिए ज़्यादा कंफर्टेबल है और कौन सा कीबोर्ड आप यूज़ कर सकते हो। सो योर बेटर बेट इन फिगरिंग आउट विच कीबोर्ड इज मेड अप फॉर यू इज टू ट्राई देम। So try both of them and decide by yourself. So this is it guys. Thanks for watching this video. कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। टेक केयर, पीस आउट, जय हिंद। फाइनली रिकॉर्डिंग खत्म हो गई। अरे भाई एक प्रॉब्लम हो गई, रिकॉर्डिंग चालू करना ही वो भूल गया। तेरे को फिर से शूट बेसाले करना पड़ेगा। बेसाले बेसाले